मु सुभाषिनी प्रधान आज चिकेन आलू तरकारी केमती बनाए से आपण मानक से बने कि मु देखिए आई हूँ चिकेन को रेडी कर रखी आलू तासंग कौन कौन सब सामग्री तक रेडी कर रखी आलू तापर को पियाज टमाटर मसला सब मुझे रेडी कर रखी हल्दी गुंडा लंका गुंडा चिकेन मसला जीरा गुंडा धनिया गुंडा और रुचि मसला तेजपत्र डालचीनी लुण मसला हूँ अदा रसुण पेस्ट को मुझे रेडी कर रखी एबे मु स्टार्ट कर एबे कड़े ताती गलानी मु तादेरे तेल पकई देबी तेल टिके ताती साइला परे मु तादेरे आलू पकई एबे तेल ताती गलानी तादेरे मु आलू पकेबी एबे हम आलू भाजी साइलानी एबे ताको हमें काढ़ी दबा एबे हम तेल ततई दबा कड़ाई रे मसला रेडी पाई सेतरे एबे पियाज पकई दबा भलो से ताको पियाज को भाजी दबा नाली नाली जेमती हेजिबो रेड ताधीरे तेजपत्र और डालचीनी पकई दबा भाजी साइलानी ताधीरे आमे मसला पकेबा एबे ताधीरे आमे लंका गुंडा पकेया लंका गुंडा पकई सारा पर अदा रसुण पेस्ट पकई ताधीरे ताको भल भाव कषिदेवी सबु थर मु गोटे गोटे चामच मसला रखी एबे हल्दी पकेबा तापर को जीरा एबे धनिया गुंडा जीरा गुंडा पकेया तापर को लुण एबे हमें मसला को भले से कषी दबा एबे हमें तादे टमाटर पकेया एबे हमें चिकेन मसला पकेया ताको टिके भले से कषी दबा मसलिया गैस हेनी कि मसलिया लगे एबे हमें तादरे आलू पकेबा आलू को भले से तादरे मिक्स कर दबा एबे हमें चिकेन पकई दबा चिकेन को भल भाग तादरे कषी दबा एबे चिकेन टा को भल भाग कषी दबा एबे कषी साइलानी चिकेन तादरे आमे पानी दबा एबे आमे चिकेन को आलू को टिके फुटिबा को दबा आलू चिकेन जेमती भल भाव में सीझी जीवो एबे हम चिकेन आलू झोल सरी हो सारे तादरे गरम मसला आमे पकई दबा
एबे आम चिकेन पूरा रेडी हो सारे